आप लोगों को तो लगा है कि सर आईपीएस होके डायरेक्ट हो गए हैं, तो वो हम तो आम जनता के सेवक तो है ही नहीं है। हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि सुपरिंटेंडेंट जो हमारे सामने सीना तान के खड़ा है कि सर झुका के खड़ा है। तो बताइएगा सर, अंडर विच प्रोविजन ऑफ लॉ द इन्वेस्टिगेशन इज डन बाय द पुलिस? 1.5 साल से आप SP हैं, आपको कानून नहीं पता? इज इट नॉट अ शॉकिंग एस्पेक्ट सर? इसका मतलब ये है आपने एडमिट कर लिया है कि आपका IO इलीगल काम में इन्वॉल्व था। कानून अब आपको समझ में आ गया, उसके बाद भी आप ईगोइस्टिक एटीट्यूड में खड़े हैं। ठीक है, SP है, नहीं कानून मालूम तो क्या फर्क पड़ता है, SP तो है। आपने किसी भी आर्मी की वर्दी धारक व्यक्ति को सर झुका के खड़े हुए देखा है कभी? आदमी उस वर्दी के लिए जान दे देता है। नाउ मिस्टर SP, कम फॉरवर्ड, प्लीज रीड आउट योर फर्स्ट एफिडेविट। व्हाट हैव यू मेंशनड? एंड डोंट फॉरगेट दैट जस्ट नाउ द वर्ड ग्रीवेंस हैज बीन यूज्ड। Is it your first posting? No, sir. Not first posting. As SP, sir, it is. I know you are SP. Sir. I can find it out from the stars. Sir. Second posting as SP. Second posting, right, sir. कितना term हो गया आपका as an SP, sir? Sir, I was posted in Jhabua before for. Sir, for how many days? 17 months, sir. 17 months. So this is the 18th or 19th month as SP. Yes, sir. 18th. Sir. 18th month. तो 1.5 साल हो गया है आपको, तो यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द लीगल प्रोविजंस, राइट? यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द लैंग्वेज विच इज टू बी यूज्ड। यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट सम वर्ड्स मे इंडिकेट द एरोगेंस ऑन द पार्ट ऑफ द डेपोनेंट। जस्ट डोंट फॉरगेट दैट जस्ट नाउ इट हैज बीन हेल्ड दैट द ग्रीवेंस इज दैट द क्लोजर रिपोर्ट वॉज नॉट फाइल्ड, राइट? नाउ दैट ग्रीवेंस हैज बीन एट्रीब्यूटेड टू द कोर्ट, राइट? दैट मीन्स यू हैव एन एरोगेंस of saying that I have a guts to object to your conduct. Why you are saying no? I'm sorry. What is the meaning of grievance? If the court had put a question to you, you had pointed out that the sanction was granted, we were sitting over that closer report for the last 5 years. So you mean that the court should not say anything or should not raise any doubt about your integrity? Are you above the law? This is what you want to communicate. Don't say no. Apart from the documents and your conduct. Sorry for the language, sir. Sorry for the language. So you are admitting that you don't have a knowledge about the language. You can speak whatever you want. Now please come to the affidavit. The affidavit which was filed yesterday. Now I will request you to keep the word grievance in mind. Right? This affidavit was signed by you. You must have gone through it. You must have dictated it. Right? Please come to paragraph 3. That in the aforesaid note, it has been indicated that the then superintendent of police, Chhatarpur, has permitted for the filing of Khatma report in crime number 14/2019 on 14/9/2019. Right, sir. Then, sir, paragraph 4. Sir, that on the aforesaid pretext. What is the meaning of pretext? And don't forget the word grievance, which has been used today. You have so much arrogance in you. You have so much of arrogance on you. This is what my personal impression is, not finding. That for your actions, how can I raise a doubt or how can I raise a question? What is the meaning of pretext? Please point it out, sir. I am very weak in language, sir. I may be wrong. What is the meaning of pretext? I am sorry, sir. For what, sorry, sir? In the affidavit, you are saying that since this SP had granted sanction to file closer report sometime in 19, and it is still lying in the police station, therefore on that pretext, I have issued the order to file affidavit. Is it not the arrogance of the superintendent of police? It was not meant, sir. I am sorry. Pardon, sir? I am sorry, sir. For what? For the language. For the language. And what about the today's statement that the grievance is? Whose grievance is, sir? Whether he is appearing for the complainant or he is appearing for the accused? Whether he has come for a direction to file the charge sheet or close the report or he has come for quashment of the proceedings? At least he is not having any grievance with regard to non-filing of the closure report.
This is the height of the arrogance. Sorry, sir. What is the meaning of FR? And I would request both the lawyers not to speak a single word unless and until your assistance is required. So you both can have your seats, sir. No difficulty. So what is the meaning of final report, sir? So you don't know even the meaning of final report. Under what provision of law you people are authorized to investigate the matters? You even don't know that also, I think so. Why you are not replying, sir? I am just trying to find out the legal knowledge of the superintendent of police, who is using the word grievance and pretext. Sorry, sir. Okay. हो गया सर. अब आप लोगों को तो लगा है कि सर आईपीएसओ के डायरेक्ट हो गए हैं तो वो हम तो आम जनता के सेवक तो है ही नहीं है, है ना? वो तो खैर आप लोगों का एटीट्यूड है, रखिए रहिए, हमें क्या फर्क पड़ता है. वी आर नॉट कंसर्न अबाउट योर एटीट्यूड. नाउ माय क्वेश्चन इज, आई जस्ट वांट टू टेस्ट योर लीगल नॉलेज. अगर आप नॉलेजेबल आदमी हैं उसके बाद एरोगेंट हैं तो ठीक, अच्छी बात है. सोचने के लिए, समझने के लिए कुछ तो है आपके पास. Sir, I'm sorry, sir. No, don't say sorry. Okay, the chapter over. That chapter is over. The chapter of arrogance is over, sir. हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि सुपरिंटेंडेंट जो हमारे सामने सीना तान के खड़ा है कि सर झुका के खड़ा है. It was not meant like that. Forget about that. That chapter is over, sir. I'm saying again and again. Please accept that chapter is over. It may crop up at a later stage. I won't give you guarantee that it will not pop up at a later stage. First of all, tell me under which provisions of law the investigation is done by the police. Bataiye, sir. At least you are holding the post of superintendent of police for the last more than 1.5 years. And before joining on the post of superintendent of police, you must have spent a considerable time in the police stations. Right? And before that, you must have undergone some training. So bataiye, sir, under which provision of law the investigation is done by the police. Nahi malum aapko, seedha bolo, nahi malum. Why should I wait? Pata hai to bata dijiye, nahi pata hai to bol dijiye, nahi pata. Dedh saal se aap SP hain, aapko kanoon nahi pata. Is it not a shocking aspect, sir? Anyhow, investigation kab start hota hai, sir? After the FIR. FIR is lodged under which provision of law? CRPC. Under which provision of law? Under which provision of CRPC, sir? 154. Then what are the rights, what are the duties and obligations of the investigating officer? After the FIR is lodged and the matter is handed over to the investigating officer, sir, then what are his duties and obligations? Sir, to investigate thoroughly. Thoroughly, then, sir. So that is the end of the matter. Sir. No, sir. Then what further steps are required to be taken? Sir, after the investigation, whatever he finds, he files the report, sir. He files the report. Whether he can sit over his opinion? No, sir. No. And what is the matter in this case? Sir, the... Achha, under which provision of law he has to file the report? Nahi malum. Final report kis tarike, kis kitne natures ki hoti hai, sir? Sir, teen tarah se ho sakte hai, sir. Teen tarike se ho sakte hai. Kaun kaun se, sir? Charge sheet ho sakte hai, sir. Khatma ho sakta hai, kharji ho sakta hai. Kharji aur khatme mein kya antar hai? Sir, the case is not made out, sir. So, और खात्मा में क्या अंतर है? खात्मा में सर, if evidences are not found during. हाँ, और खारजी में क्या अंतर है? मैं फाइनल रिपोर्ट पे जा रहा हूँ, मैं आपकी 155 की बात नहीं कर रहा हूँ. खात्मा और खारजी में क्या अंतर है जो आपने तीन तरीके की रिपोर्टें बोली थी? सर, यदि
जैसा FIR में बताया वैसा हुआ नहीं है सर, वह वो खारिजी होती है। खारजी में क्या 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 करते हैं उसके बाद? खारजी हो गई फिर क्या करते हैं? इट इज सबमिटेड टू द ऑनरेबल कोर्ट सर। ही हैज टू सबमिट टू द ऑनरेबल कोर्ट। अभी तो ऑनरेबल कोर्ट आ रही है सर। और खात्मा में क्या होता है? If the IOC cannot find the proper evidences, Fine, the same thing. Then what he has to do? He has to submit in the honorable court. So in both the circumstances, the report has to be submitted to the court. Sir, जब खात्मा रिपोर्ट या खारजी रिपोर्ट जो भी आप कहना चाहें, चाहे आप उसको ER कहें, चाहे आप उसको FR कहें, what courses of action are open for the court, sir? Sir, he can accept. मतलब the court, the honorable court can accept or reject. And suppose it is rejected, then is there any third option available to the court? In order for the further investigation, whether the police authorities have a right to sit over the matter? अब आप बताइए, 5 साल से आपके पुलिस वाले बैठे हुए हैं, आप कहते हैं on that pretext I have been asked to file the affidavit, आप कहते हैं that is the grievance of the court. मैंने कहा था ये क्वेश्चन पॉप अप होगा। सॉरी सर, सॉरी सर, व्हाट डू यू मीन बाय सॉरी सर? इसका मतलब ये है आपने एडमिट कर लिया है कि आपका IO इलीगल काम में इन्वॉल्व था। इलीगल काम में इन्वॉल्व था ना सर, क्योंकि उसको तो रिपोर्ट फाइल करनी चाहिए थी कोर्ट में, और इलीगल काम को हाईलाइट करना आपके हिसाब से बहुत बड़ा अपराध है। फॉरगेट अबाउट दैट, आंसर योर वर्ड्स व्हिच यू हैव यूज्ड टू यस्टरडे एंड टुडे। If your IO was sitting over the matter, according to you, asking for a reply from the SP is a grievance of the court. Justify now. Sir, apology for the. I am not going to accept your apology. I am not going to accept your apology. कानून अब आपको समझ में आ गया? उसके बाद भी आप ईगोइस्टिक एटीट्यूड में खड़े हैं, जवाब पेश कर रहे हैं कि ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ नॉन फाइलिंग आई हैव इश्यूड द नोटिसेस। तो अब आप प्रिटेक्स्ट वर्ड का मतलब समझा दीजिए। सर, आई मे बी रॉन्ग इन इंटरप्रेटिंग दैट वर्ड, सो प्लीज जस्टिफाई योर यूज ऑफ द वर्ड प्रिटेक्स्ट। You have signed that affidavit, ना? कि आपने ये एफिडेविट को ड्राफ्ट करने की ड्यूटी किसी और को डेलीगेट कर दी थी। एफिडेविट आपका मांगा गया था, आपने एफिडेविट दिया, आपने पढ़ लिया ना, समझ लिया, आपने वेरिफिकेशन दिया है कि ईच एंड एवरी एस्पेक्ट इज करेक्ट, है ना? पैरा 1 to 11 ऑफ द अबव एफिडेविट आर ट्रू टू योर पर्सनल नॉलेज। नाउ प्लीज जस्टिफाई योर नॉलेज सर। बताइए सर, तो पहले आप अपना बिहेवियर पहले बता जाइए यहाँ पे, फिर उसके बाद दूसरे क्वेश्चंस और आते हैं। भैया PC Act भी निकाल लो, जरा अनअमेंडेड भी निकाल लो और अमेंडेड भी निकाल दो। बताइए सर, पहले आप अपना बिहेवियर बताइए मेरे को। यू आर क्रिटिसाइजिंग द कोर्ट बाय सेइंग दैट बाय पॉइंटिंग आउट योर इलीगल एक्टिविटीज दिस कोर्ट इज शोइंग ग्रीवेंस। Only by noticing your illegal activities, this court is issuing unnecessarily notices to the SP. This is your arrogant attitude, ऐसा लग रहा है। तो ये प्रोटेस्ट का मतलब समझा दो मेरे को भाई थोड़ा सा, और क्या क्या पूछ रहा हूँ। या आप हाई कोर्ट में कुछ भी बोल सकते हैं, क्या नहीं कुछ भी बोल सकते तो बता दो ना। I have utmost respect for the दिख रहा है, आपकी तो एरोगेंस इस लेवल तक चली गई है कि जिस चीज को आज अभी आपने एक्सेप्ट किया है कि वो नहीं बैठ सकता है, और उस पर जब एक्सप्लेनेशन मांगा जाता है तो आप कहते हो दिस इज द ग्रीवेंस ऑफ द कोर्ट। उस पर जब एक्सप्लेनेशन मांगा जाता है तो आप कहते हैं ऑन दैट प्रिटेक्स्ट आई एम आस्किंग फॉर द एक्सप्लेनेशन। अच्छा सर, जब क्लोजर रिपोर्ट फाइल होती है तो आपने कहा ट्रायल कोर्ट या मजिस्ट्रेट कोर्ट जो है उसको एक्सेप्ट कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है, फर्दर इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर कर सकता है, राइट सर?
इस बीच में कोई और प्रोसीजर भी होता है क्या बिफोर द ट्रायल कोर्ट? कुछ और भी प्रोसीजर होता है क्या? नहीं मालूम आपको? जस्ट से यस और नो, इफ यू डोंट नो नथिंग रॉन्ग इन इज ठीक है, एसपी है, नहीं कानून मालूम तो क्या फर्क पड़ता है, एसपी तो है। बताइए जैन साहब, खड़े रहने से कुछ नहीं होगा। आपने किसी भी आर्मी की वर्दी धारक व्यक्ति को सर झुका के खड़े हुए देखा है कभी? आदमी उस वर्दी के लिए जान दे देता है और आप सर झुका रहे हो बार बार। आपने किसी आर्मी पर्सनल को देखा है कि वर्दी पहनने के बाद वो सर झुका देता है? वो जान दे देता है, एग्जैक्टली जान दे देता है, कोई मुहावरा नहीं कह रहा हूं। और किसके लिए जान देता है? देशवासियों के लिए। वर्दी वो होती है सर। तो आप ये बताइए कि खात्मा रिपोर्ट पेश हो जाने के बाद तो वेदर द ट्रायल कोर्ट इज एक्सपेक्टेड टू डू समथिंग बिफोर एक्सेप्टिंग, रिजेक्टिंग और डायरेक्टिंग फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन, एंड व्हाट इज दैट प्रोसीजर? फरियादी को सर बुला सकते, फरियादी को बुलाते हैं। और अगर आप क्लोजर रिपोर्ट पेश नहीं कर रहे हो तो फरियादी के इस वैल्यूएबल राइट से आप उसको वंचित करने का कुत्सित प्रयास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? सर आई पर्सनली इंक्वायर, फॉरगेट अबाउट योर पर्सनल, मैंने देख लिया आपका नॉलेज कितना है। आप ऐसे आदमियों को प्रमोट कर दो, मुझे क्या फर्क पड़ता है? आप अपने ऊपर बैठा लो, क्या फर्क पड़ता है? अरे आपका डिपार्टमेंट है, मेरा डिपार्टमेंट थोड़े है कि मैं ये कहूं कि ऐसा करो या वैसा करो। आई एम नॉट सपोज टू रन योर डिपार्टमेंट। आप प्रमोट कर दो ना, डीआईजी बना दो कल उनको, उसमें क्या फर्क पड़ता है सर? अगर एक आदमी को इसलिए अनड्यू एडवांटेज दिलाया जाता है ताकि आपके ओपिनियन को ना तो मजिस्ट्रेट जुडिशियल साइड के ऊपर कंसिडर कर सके, ना ही कंप्लेनेंट को उसके खिलाफ बोलने का कोई मौका दिया जाए, इसको आप भागीरथ प्रयास बोलोगे कि कुत्सित प्रयास बोलोगे सर? नहीं आप, आपका क्या व्यू है? अभी आपका बड़ा ग्रीवेंस है ना, कि बड़ा ग्रीवेंस है, हाईकोर्ट का बड़ा ग्रीवेंस है कि आप बड़े अच्छे काम कर रहे हो और हम लोग ग्रीवेंस लेके आए हैं। तो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं ना। इफ आई एम रॉन्ग आई विल करेक्ट माई सेल्फ, डोंट वरी। आपका वो बनाया गया ओपिनियन को जुडिशियल साइड के ऊपर रीअसर्टेन एसेस ना किया जा सके और कंप्लेनेंट को उसको अपोज करने का मौका ना दिया जा सके, इसलिए आप उसको लेके बैठे रहे, इसको क्या कहेंगे सर? नहीं वैसे पूछा, ये क्या कहेंगे, क्या बताइए तो? This is wrong, sir. गलत है तो ये क्यों किया जाता है, क्यों किया जाता है सर? नहीं होना चाहिए, क्यों किया गया बताइए तो। सर आई विल पर्सनली इंक्वायर। मिस्टर जैन, हाँ पहले यह बताइए कि क्यों किया गया, ये क्यों क्यों किया जाता है, व्हाट इज योर असेसमेंट? Should I now take a draw an inference that you are trying to protect the guilty persons? Why should I give a hand over the inquiry to you? जब आप में इतनी guts नहीं है ये कहते हुए कि मेरे आदमी ने ये किस कारण से किया गया होगा, ये तक बोलने की आपकी हिम्मत नहीं है। You are afraid of to that extent of your subordinates. This is what you want to communicate. What no? Then why you are not saying? If an attempt is made so that the court may not consider your opinion on a judicial side,
so that the complainant may not file his objection to your opinion, what inference will you draw? Why it was being done? ये नहीं होना चाहिए सर, और यदि हुआ ऐसा तो मैं जांच कर, जिसकी भी गलती होगी आपको तो मैं दूंगा नहीं जांच, चिंता मत कीजिए, आप तो जांच के लायक ही नहीं है। आप ये मुझे बताइए कि क्यों किया गया, आपका क्या इंफरेंस ड्रॉ करेंगे आप, बीइंग द सीनियर ऑफिसर हु इज नॉट अफ्रेड ऑफ द सबॉर्डिनेट्स, ऐसा आपका क्लेम करना है, पर आपका दिख नहीं रहा है कि आप सबॉर्डिनेट से डरते नहीं, आप तो बहुत ज्यादा डरते दिख रहे हैं मेरे को। किस इंटेंशन से वो क्लोजर रिपोर्ट को कोर्ट के अंदर नहीं जाने दिया गया ये बताइए, क्या कारण हो सकता है? मैं फाइंडिंग्स नहीं चाह रहा हूं आपसे, क्यों नहीं जाने दिया गया, इसके पीछे क्या क्या कारण हो सकते हैं वो बताइए। मैं सब एक एक चीज रिकॉर्ड करूंगा आपका, चिंता मत कीजिएगा सर। आई एम अगेन अगेन रिक्वेस्टिंग यू डोंट remain silent, otherwise you will be defaming your own department and your own post. Don't do that, sir. Please. बताइएगा सर, क्यों उस रिपोर्ट को 5 साल तक कोर्ट से छुपा के रखा गया? क्या कारण हो सकते हैं? There could be, sir, malafide intention. Malafide intention. बड़ी मुश्किल से आवाज निकली है आपकी। Malafide intention for For to help someone by misusing the law. Law की office. So give undue advantage to someone by misusing your office. और लो भैया दे दो इनको, पढ़िए सर, आप ढूंढिए जिसको मैं बताना चाहता हूं, मुझे पता तो चला कि आप ढूंढ भी पाए कि नहीं पाए उसको। कौन सा प्रोविजन है सर जो इस केस पे लग सकता है? पीसी एक्ट में पनिशेबल है हुँ? है सर जैन सर, जी सर, किसी को अनड्यू एडवांटेज अपने ऑफिस को मिसयूज करके देने का जो प्रयास है, Is it punishable under PC Act or not? आप जरा पूरा PC Act पढ़ के बता दीजिए कि that police department is exempted. No. देख लिया ना आपने अपने SP को, अब आ जाइए, अब आप ही आ जाइए। सुन लीजिए, why should I hand over the inquiry to this person who is afraid of his subordinates, who doesn't believe in upholding the law, who believes in protecting his subordinates? I am not giving any finding. Mr. Bangangoli, try to understand the things. But a casual affidavit tha kal inka, making a grievance against the court that on that protest I have been asked to file the affidavit. और आज आके तो और एरोगेंस की हर लाइन टॉस कर दी, दैट इट इज द ग्रीवेंस ऑफ द कोर्ट, दिस इज व्हाट यू वांट टू कम्युनिकेट, एंड दिस इज द एटीट्यूड ऑफ द पुलिस डिपार्टमेंट टुवर्ड्स द लॉ एंड टुवर्ड्स द सिटीजंस ऑफ द कंट्री। बट नो, आई अपोलोजाइज, आई डोंट बिलीव इन योर वर्ड्स, आई बिलीव इन योर वर्किंग, इज इट द वर्किंग ऑफ द सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस? आई विल नॉट कंसीडर एनीथिंग। सुपीरियर अथॉरिटी में लुक इनटू द, यस, सुपीरियर अथॉरिटी कौन सी होगी? Higher authority कौन है? It may not be highest authority. क्यों? Because right now the elections are going. कोई बात नहीं, हम 3 महीने देंगे, चिंता मत करो। I know elections are going on and your DGP must be busy in that. आपको डर किस बात का है SP को कि ये अपने DGP के सामने expose हो जाएंगे? नहीं डरते आप अपने DGP से? फिर आपके पास और कितने DGPs हैं? नाम बताइए किसी एक का भी, सबके नाम बताइए, उसी में से रख देते किसी। अभी आपको 5-6 स्पेशल DGPs हैं, आई विल गिव द नेम जी, आई विल गिव द नेम, एनीवन कैन बी इंटरेस्टेड विद इट, एंड आई विल डायरेक्ट फॉर इंक्वायरी इनटू द कंडक्ट ऑफ दिस ऑफिसर आल्सो इन फाइलिंग सच टाइप ऑफ एफिडेविट्स।
एंड मेकिंग सच टाइप ऑफ स्टेटमेंट्स बिफोर द कोर्ट। दैट जब मैंने आपसे कहा था कि आप शांत रहिए, मुझे इनके मुंह से सुनना है, तो आप जबरदस्ती इनको रिप्रेजेंट करते हुए इनके इनके शब्द बोलने लग गए। मिस्टर गांगुली प्लीज सॉरी फॉर दैट, डोंट फील सॉरी, यू आर रिप्रेजेंटिंग योर ऑफिसर, वॉट एवर सबमिशन वर बींग मेड इट वॉज ऑन बिहाफ ऑफ योर ऑफिसर, एंड आई हैड टोल्ड यू वेल इन एडवांस, लेट हिम स्पीक वॉट एवर ही वॉन्ट्स टू से। मिस्टर काउंसिल, मिस्टर काउंसिल, मैंने इसलिए पूछा था, मिस्टर काउंसिल मैंने इसलिए पूछा था इनकी अगर पहली पोस्टिंग है तो हो सकता है कि अभी नई नई पोस्टिंग है सर, वो थोड़ा सा इनको अभी ग्राउंड रियलिटी ना पता हो। मैंने पूछा क्यों था कि फर्स्ट पोस्टिंग है, नहीं नहीं होता है, होता है सर, होता है सर, यहाँ अरे होता है भाई, यूपीएससी से मेरे भाई, यूपीएससी से डायरेक्ट अपॉइंट हो गए, फर्स्ट पोस्टिंग मिल गई, ऑल ऑफ अ सडन ही हैज बिकम द मास्टर ऑफ द गार्जियन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट, तो वो शायद थोड़ा सा हवा में रह सकते हैं, आई डोंट हैव एनी ऑब्जेक्शन टू दैट। जिस तारीख को मैंने अज्यूम चार्ज किया, मिस्टर एसपी सॉरी सॉरी मिस्टर मिस्टर डिप्टी एजी प्लीज टेल मी वेदर ही हैज ऑलरेडी स्पेंट 1 year and 7 months ऑन द पोस्ट ऑफ एसपी और नॉट। छाबुआ में आप ये मत कहिएगा कि सर लोग बहुत सीधे हैं, तो वहां पे उनसे पूछने की किसी की हिम्मत नहीं होती थी। सर यहाँ छतरपुर में तो सर समय नहीं मिल पाया था, बहुत मिस्टर काउंसिल आई एम टॉकिंग अबाउट द वर्ड्स, आई एम टॉकिंग अबाउट द एरोगेंट एटीट्यूड ऑफ योर प्योर एसपी। आप मुझे पहले दो चीजें क्लियर करके जाइए, आई एम गिविंग एन अपॉर्चुनिटी टू बोथ ऑफ यू। मिस्टर एसपी, whether that affidavit was dictated and typed on your dictation or it was an exercise of power delegated by you, ki tum affidavit kar dena main sign kar dunga, aisa tha kya? Aapka dictation tha? Then that is the end of the matter. Aaj jab bahar aur aap AG office mein, inke office mein baith ke sari planning bana rahe the how to present before the court, right? कर ही रहे होंगे मेरे ख्याल से, क्योंकि ऐसा कैसे हुआ कि केस नंबर का कॉल होने से पहले पहले एकदम से अंदर आए, तो वो सारे जो वर्ड्स बोले गए हैं वो तो वर्ड एट द इंस्टेंस ऑफ द एसपी ही बोले गए हैं। या आप बताइए कि आप भी इतने एरोगेंट हो गए हैं गांगुली साहब, नहीं आप बता दीजिए कि आप भी इतने एरोगेंट हो गए हैं। तो इसका क्या मतलब हुआ सर, द ग्रेवियंस कभी भी नहीं है। ओके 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 प्लीज एक्सप्लेन नाउ, योर नाउ प्लीज एक्सप्लेन। चलिए ठीक है सर, अनलेस एंड अंटिल आई से कि दैट वर्ड वाज स्पोकन एट हिज इंस्टेंस, आई कैन नॉट पुट दैट वर्ड इन हिज माउथ, आई कैन अंडरस्टैंड। नाउ प्लीज एक्सप्लेन योर सेल्फ, यू आर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट व्हाट इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ द लिटिगेशन, इज इट अ कंप्लेंट बाय, इज इट अ पिटीशन बाय द कंप्लेनेंट और इज इट इज अ पिटीशन बाय द अक्यूज्ड। So at least the accused cannot have a grievance that my closer report file nahi ho raha. He had come for quashment of the proceedings, right? So at least it is not the grievance of the petitioner. The closer report file nahi ho rahi hai. Aapka, aap to closer report ke upar to kundli maar ke baithe, to aapka to grievance ho hi nahi sakta hai. To teesra kaun figure bacha tha jisko grievance ho sakta hai? Actually, that order could not have been uploaded at that point of time. Kaun sa order, sir? Jab ye order hua tha ki file SP, गांगुली साहब आपकी प्रेजेंस में हुआ था, साथी, साथी के प्रेजेंस में हुआ था। जब आपके साथियों के प्रेजेंस में हुआ था तो आपने एफिडेविट को बिना देखे, ऑर्डर को देखे हुए आपने फाइल कर दिया 3 अप्रैल 2024 को, ठीक है? ये एग्जीक्यूट, ये सॉरी, ये एफिडेविट स्वेयर का हो गया था 3 अप्रैल को और फाइल हुआ है 4 अप्रैल को। एसपी साहब आप परसों कहाँ पे थे? सर आई वाज इन छतरपुर। आप जबलपुर कब आए? कल रात में सर, कल रात में आए। गांगुली जी एफिडेविट देखिए जो 3 तारीख को एग्जीक्यूट हुआ है, उसमें 3 तारीख को देख, इनका तो पूरा रहता है सर प्रोग्राम, इनका इनका पूरा रोजनामचा साना रहता है, सब कुछ एंट्रीज रहती है, पूरा रिकॉर्ड रहता है, ये कब तक छतरपुर में थे और कब छतरपुर से चले और कब जबलपुर आ गए, राइट? 3 तारीख को ये छतरपुर में थे। टेक आउट द एफिडेविट व्हिच वाज स्वॉन ऑन 3rd। नो मिस्टर गांगुली प्लीज, वंस वंस यू हैव अ करेज टू से दैट इट इज द ग्रीवेंस ऑफ द कोर्ट, देन नॉट द कोर्ट विल शो के दैट कितने पानी में हो आप लोग। नहीं सर गांगुली जी, नहीं मिस्टर गांगुली प्लीज, आई विल इशू अ कंटेंप्ट नोटिस टू दिस पर्सन ऑल्सो नाउ।
when this affidavit was sworn and where it was sworn? It was in Chhatarpur Maran, lekin wo Mr. Gangole. Lekin wo shayad Jabalpur aaya. Kyon aaya Jabalpur? Usko correct. Kyon aaya Jabalpur? Jab type jab hua hoga to usme Jabalpur aa gaya tha. लेकिन वो सर मैं पहले पॉइंट आउट कर चुका था, लेकिन उसको कुछ करेक्ट नहीं करना, मैंने इंस्ट्रक्ट इनको ये किया था जब वो आया एफिडेविट सुबह छतरपुर से. अरे अपलोड कितने बजे हुआ? अच्छा, ये 6:33 पे अपलोड हो गया था ऑर्डर. सर तो क्या हुआ था मैं आपको बता रहा, 6:33 पे अपलोड हो गया था. सुन लीजिए, अभी आपके एसपी साहब कह रहे थे इन्हीं के डिक्टेशन के ऊपर ये एफिडेविट बना है. तो ये छतरपुर में बैठ के इनका टाइपिस्ट छतरपुर के वेरीफाइड एट जबलपुर कैसे लिख सकता है? छतरपुर पे टाइपिंग करने वाला जबलपुर कैसे लिख सकता है? इसका मतलब ये एफिडेविट जबलपुर छतरपुर में बना ही नहीं. अभी अगर हमने आपका कंप्यूटर टेस्ट चेक करा लिया ना, तो सब मेल्स निकल आएंगे. आप अगर पेंडोरा बॉक्स खुलवा ही रहे हो ना, This person has a guts of dictating the AG's office कि सर आप बना दो, हम साइन कर देंगे. Don't think that I cannot get your computer check. Tell me the truth. Who drafted that affidavit? On instruction, we have drafted it. You drafted and then you send it to the SP. Yes. Initially we have drafted. Yes, and then you send it to the SP. On the basis. इन्होंने क्या कहा था कि सर आप कर दो जो भी करना है. They have seen murder and they have तो इन्होंने पढ़ लिया था ना, तो पढ़ के क्या प्रोटेक्ट वर्ड तो इन्हीं के लिए है. और उसके बाद क्या हुआ था कि वो एफिडेविट होके छतरपुर के ऊपर आया, तो उसमें मैंने देख लिया था, आई हैव सीन इट. लेकिन मैंने कहा कि कुछ भी उसमें एक डॉट भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए जो जैसा. मैं आपकी बात कर ही नहीं रहा हूँ. आई एम मिस्टर एसपी इज ऑन ट्रायल. मिस्टर एसपी इज ऑन ट्रायल. ये आदमी को आप कहते हो कि पढ़ के इन्होंने साइन किया, इनको छतरपुर और जबलपुर में अंतर ही नहीं दिख रहा था. इनको जबलपुर और छतरपुर में अंतर ही नहीं दिख रहा था. क्या मतलब आप चाहते हैं कि हम इसको और ज्यादा इंक्वायरी पे ना जाएं? नहीं, देखिए आपका आपका ग्रीवेंस वर्ड और प्रोटेस्ट वर्ड को तो आई विल डील इट. आई विल डील विद दैट वर्ड. And I will say that this is the arrogance of the police department, that in spite of admitting this fact, that this conduct of sitting over the closer report for 5 years may amount to a malafide intention in order to give undue advantage to the accused. In spite of that, they are saying that on that protest, and it is my grievance. This is the conduct of your SP. What is expected from him? To protect his subordinates or to protect the law? और द राइट्स ऑफ द सिटीजंस. ये सबॉर्डिनेट्स इतने डरे क्यों हुए? अगर मैंने इसके पे भी इंक्वायरी करा दी ना मिस्टर एसपी, यू विल बी इन डिफिकल्टी. व्हाई यू आर अफ्रेड ऑफ योर सबॉर्डिनेट सो मच? यहां तो बोलते नहीं निकल रही थी आपकी कि व्हाई ही वाज सिटिंग ओवर दैट मैटर फॉर 5 years, एंड व्हाट इन्फ्लुएंस कैन ऑल्सो बी ड्रॉन इफ ही इज अ नेग्लिजेंट, व्हाट एक्शन विल बी टेकन, एंड इफ ही वाज डूइंग डेलिबरेटली देन व्हाई. Why PC Act has not been made applicable to the police department? कल एक वीडियो आता है न्यूज में, पब्लिक वीडियो चलता है कि किसी एक जेल में एक सिपाही लोगों से मुलाकात कराने के लिए पैसे ले रहा है, और कंक्लूजन क्या होता है? उसको सस्पेंड कर दिया. और एक पटवारी अगर 500 रुपए ले ले, उसको उठा के आप सीधा PC Act का मुकदमा बना देते हो. मिस्टर एसपी, हैव यू सीन दैट वीडियो ऑन द न्यूज़पेपर, इन द न्यूज़? नहीं देखा है. क्यों देखेंगे सर? क्यों देखेंगे? पैसे लेते हुए की वीडियो अपलोड हुई है न्यूज में, और एंड में यह है कि ही हैज बीन प्लेस्ड अंडर सस्पेंशन. द मोमेंट वीडियो वेंट वायरल, ही वाज प्लेस्ड अंडर, ही हैज बीन प्लेस्ड अंडर सस्पेंशन. व्हाट अबाउट पीसीए? नोबडी नोस. और एक आदमी 10 रुपए का कहीं इलीगल ग्रेटिफिकेशन ले ले, उसको तुरंत उठा के अरेस्ट कर लेते हैं ये लोग. तो पॉइंट आउट एनीथिंग फ्रॉम द पीसी एक्ट दैट पुलिस डिपार्टमेंट इज एग्जेम्प्टेड फ्रॉम पीसी एक्ट, देन व्हाई वेदर द पीसी एक्ट वाज नॉट टॉट टू यू ड्यूरिंग योर ट्रेनिंग पीरियड? तो जब तक आप अपनी वर्दी उतार के डेपुटेशन पे लोकायुक्त या UOW या SP में नहीं जाएंगे, आपको पीसी एक्ट भूल जाते हैं. मतलब वर्दी के साथ पीसीएक्ट भूल जाते हैं, वर्दी के बाद अगर सिविल यूनिफॉर्म में
विजिलेंस वाले डिपार्टमेंट में चले जाएंगे तो पीसी एक्ट याद आ जाता है, ऐसा कहना चाहते हो? यूडब्ल्यू में तो कोई ड्रेस नहीं होती, एसपी में तो कोई ड्रेस नहीं होती ना, वो तो सिविल यूनिफॉर्म में ना सर, वहाँ सबको पीसी एक्ट याद रहता है, यूनिफॉर्म पहनते ही पीसी एक्ट भूल जाते हैं क्यों सर? बड़ी मुश्किल से तो ये एडमिट कर पाए कि भाई इट मे अमाउंट टू अ मैलाफाइड इंटेंशन टू गिव अनड्यू एडवांटेज बाय कीपिंग द कोर्ट एज वेल एज द कंप्लेनेंट अवे फ्रॉम द एफआईआर। ये तो बड़ी मुश्किल से इनके जवाब निकल पाया था इनका, सब भी डरते डरते।